अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। वेलकम टू अ न्यू वीडियो। माशाल्लाह एक नया परिंदे का शौक करें। बहुत प्यारी आँख। नस्ल हमने नहीं बतानी, नस्ल आप लोग बताओगे। नस्ल बताओ माशाल्लाह, फिर आपको इसके बच्चे गिफ्ट करेंगे। जिस भाई ने सही नस्ल बताई ना, इसके बच्चे उसको गिफ्ट होंगे। अब आप इसके पर के शौक करें। वाइब्रेशन मुझे महसूस हो रही है, देख रहे हैं। दूसरे बार के शौक करें। वाइब्रेशन देख रहे हैं आप। माशाल्लाह ये देखें। ये दुम शुम लोग दुमे दिखाते हैं। दुमों से क्या होता है? उड़ना इसने परों से, लोग दुमे दिखा रहे होते हैं यूं करके। उड़ना इसने पर से होता है। माशाल्लाह पल्ला मजबूत है। कबूतर नस्ल वाइज भी बहुत अच्छा है। नस्ल आप लोग भी बता देना कमेंट में मुझे। देखें, जो भाई सही कमेंट बताएगा ना, जो भाई इसकी सही नस्ल बताएगा, शौकीन भाई, उसको इसका बच्चा इंशाल्लाह मेरी तरफ से गिफ्ट होगा। बाकी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक सब भाइयों को अल्लाह हाफ़िज़।